एक आम का पौधा एक बड़ी चट्टान के नीचे दब जाता है। मोर जल्दी से आकर चट्टान हिलाता है और खूब पानी डालता है। आम का पेड़ बड़ा होने लगता है और फल आने लगते हैं। मोर आम खाता है कि अचानक खेत में ट्रैक्टर आ जाता है। मोर ट्रैक्टर को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रैक्टर आम के पेड़ से टकरा जाता है। कुछ दिनों बाद उसी जगह नया आम का पौधा उगाता है। मोर उदास हो और फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया